हेलो व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ कि सब खैरियत से होंगे। आज जो मुरक्कबात का टॉपिक है हब्बे बनफ्शा, इसकी वजह तस्मीया जो है इसमें बनफ्शा अहम जुज़ के तौर पर इस्तेमाल की गई, इसीलिए इसका नाम हब्बे बनफ्शा रखा गया है। इसके अफ़आल हैं मुनफ़िस बलगम यानी कफ एक्सपेक्टोरेंट, बलगम को बाहर निकालने वाली, दाफ़े ज़ीकुन नफ्स एंटी अस्थमिक, और दाफ़े नज़ला यानी नज़ले को दूर करने वाली दवाई है ये। आगे बढ़ने से पहले जो हमारे नए व्यूअर्स हैं उनसे मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इसका मौका इस्तेमाल है, ये दिमाग से बलगम का तनकिया करके बाहर निकालती है और नज़ला और बलगमी खांसी में ये बहुत मुफीद है। अमराज चश्म में यानी आँखों की बीमारी में भी फ़ायदेमंद है। आधा शीशी और ज़ीकुन नफ्स यानी अस्थमा में इसका इस्तेमाल बहुत फ़ायदा करता है। इसका जुज़े ख़ास है गुले बनफ्शा। इसके अज्जा हैं गुले बनफ्शा 100 ग्राम, तुरबुद सफ़ेद 100 ग्राम, रब्बे सूस 40 ग्राम, सकमोनिया मुदब्बर 25 ग्राम, अर्क कासनी 150 मिलीग्राम। एक बार इसके फिर से अज्जा जो है ना, ताकि आपको याद रहे, गुले बनफ्शा 100 ग्राम, तुरबुद सफ़ेद 100 ग्राम, रब्बे सूस 40 ग्राम, सकमोनिया मुदब्बर, ये मुदब्बर कर लेना 25 ग्राम, अर्क कासनी 150 मिलीग्राम या मिलीलीटर ले लो। इसका तरीका जो तैयारी है, तैयार करने का जो तरीका है, जो सख्त जो चीज़ें हैं, जो केड़ी चीज़ें हैं, उनको बारीक पाउडर कर लें और बारीक पाउडर करके छान लें। बिल्कुल बारीक जब पाउडर हो जाए फिर अर्क कासनी में मिलाकर इसको खरल करना है। खरल करके जब ये गाढ़ा सा हो जाए तो 250 mg के जो है गोलियां बना लें। इसकी 250 मिलीग्राम के करीब की गोलियां बना लें। तो ये इसका बनाने का तरीका था, यानी अर्क कासनी के अलावा सभी दवाओं को बारीक कूट लें, बारीक पीस लें, बिल्कुल कपड़छन कर लें और फिर इसको जो है ना अर्क कासनी में डालकर, जो पाउडर बनाया उसको अर्क कासनी में डालकर इसको खरल करें। और जब ये लुगदी टाइप का हो जाए खरल करते हुए, तो इसकी 250 mg की गोली बना लें, यानी चने से थोड़ी छोटी गोली बनाकर इसकी जो मिकदार खुराक है, ये यानी 3 गोलियों से, और ये 3 गोली 750 ग्राम की, 700 mg की होगी, 750 mg की होगी। तो 750 mg से लगाकर और 3 ग्राम तक इसकी खुराक है। और इसको जो खिलानी है शाम का टाइम, रात को सोते टाइम, यानी रात के तीसरे हिस्से में खिलाएं। और सुबह के टाइम में कोई मुलय्यन दे दें। और शाम को जो खाना देना है वो हल्की ग़िज़ा दें। शाम को खाना मूंग की दाल, खिचड़ी वगैरह इस तरह की हल्की ग़िज़ा दें, ज़्यादा सख्त ग़िज़ा ना दें। तो इंशाअल्लाह सुबह जो है ना उसका बलगम सब बाहर हो जाएगा लेटरिन के रास्ते, और
खांसी के ज़रिए उसका सारा बलगम निकल जाएगा और बहुत ही चंद ही दिनों में मरीज़ को इफाका हो जाता है। इसको जो है ना सभी कंपनियां बनाती हैं, न्यू शमा, हमदर्द, रैक्स, अलीगढ़ वाली, ये सभी कंपनियां इसको हब्बे बनफ्शा को बनाती हैं। आप भी बनाएं, इस्तेमाल करें और फ़ायदा उठाएं। शुक्रिया।